right now, Smita? Yes, Kunal, I'm here. या अब तुम अपना स्टोरी सबको शेयर करो अपने लोगों के साथ। क्या मेरा भी लास्ट ईयर स्टार्ट हुआ था टिनिटस। आई थिंक मेरी मॉम की डेथ के बाद थोड़ा स्ट्रेस था, मेरा ओवर ईटिंग हो रही थी, सो बहुत ही परेशान थी मैं। 6 महीने में बहुत परेशान रही। मेरा टिनिटस जुलाई में शुरू हुआ था और यस कुणाल तुम्हारा वीडियो मेरे को दिसंबर में मिला था, तो तब तक मैं बहुत ही परेशान थी। फिर दिसंबर से मैंने अपना सारा लाइफस्टाइल चेंज किया, बहुत स्ट्रिक्ट डाइट की, बहुत ज्यादा ग्राउंडिंग, वर्कआउट, सब, कोल्ड शावर। एंड अभी ऑलमोस्ट आई वुड से मुझे सिर्फ सुबह के टाइम सुनाई देता है, जब मैं उठती हूँ, जब मेरा पिल्लो पे मेरा वो कान होता है, तब मुझे सुनाई देता है वो बजिंग साउंड सुबह मॉर्निंग में हल्का सा। पूरा दिन बिल्कुल आवाज बिल्कुल बहुत ही कम है। और मुझे ऐसा लगता है जैसे कि ये इस वजह से कम हुई है कि मैं कंसिस्टेंट रही हूँ। आई थिंक द मैसेज आई वुड लाइक टू गिव इज कि ये एक दिन में जाने वाली चीज नहीं है, इसको टाइम लगता है। इसको लाइक कुणाल सेड, एक लाइफस्टाइल चेंज है। और ऐसा नहीं कि आवाज कम हो गई तो वापस अपने पुराने तरीकों पे चले जाओ। ये एक लाइफस्टाइल पूरी लाइफ में मेंटेन करना है आपको कि, और ये सब अच्छी चीजें हैं, ग्राउंडिंग, एक्सरसाइज, ठीक खाना। टिनिटस कम भी हो जाए, आई वुड सजेस्ट कि एवरीबडी इसको कंटिन्यू करें, एंड दैट्स व्हाट आई एम डूइंग। मेरी होप है, लाइक आई सेड, मेरा अभी लास्ट की शायद 4-5% रह गया है, जो मुझे लगता है मोस्टली फिजियोलॉजिकल है दिस टाइम, मतलब मोर मेंटल है। तो उसके लिए मैं योगा और उस पर ज्यादा ध्यान दे रही हूँ। बट आई एम 100% श्योर कि और कुछ महीनों में, अगेन मैं कोई टाइम लाइन नहीं लगाना चाहती, क्योंकि वो फिर दिमाग पे स्ट्रेस आता है कि अरे आज क्यों नहीं खत्म। तो मैं इसको एक डेली एक लाइफस्टाइल चेंज समझ के इसको रोज अपनी लाइफ में इसको मैंने इम्बाइब किया है। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये 100% खत्म हो जाएगा। एंड अगेन थैंक यू कुणाल, थैंक यू टू ऑल द वर्क यू आर डूइंग। ये विदाउट योर हेल्प आई कुड नॉट बी हियर, सो थैंक यू सो मच। ओके ओके।